फूल गुलाब का, इसके ऊपर तो पता नहीं है, एक ही लाइन को मालूम होता है। तो है गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। स्वागत करता हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। तो आज से 15 नवंबर 2024 और आप देख सकते हैं फूल कितना खूबसूरत है। मेरा फार्म पे जाने के लिए ऐसा फूल मिलते हैं रास्ता रास्ता। तो आज फिर से फार्म पे जा रहा हूँ बहुत दिनों का बाद। तो एक्चुअली मेरा फार्म पे कहाँ किसका है, फार्म पे जाना आना मैं क्यों नहीं करता हूँ, क्यों फार्म का वीडियो नहीं बनाता हूँ। तो वो सारा चीज़ मैं आपको बोलने वाला हूँ इस ब्लॉग में। तो ब्लॉग पे बने रहिए मेरे साथ और एंजॉय कीजिए फार्मिंग वीडियो। ये देखो खाने का लाइट हो गया अभी। ये पूरा इसका लीव्स जो है ना वो गिर गया है नीचे में। दिखाता हूँ आपको, ये देखो ये देखो, ये फ्रेश अभी गिरा है ऐसा लग रहा है। ये देखो फट गया। बहुत ही मीठा भी रहता है, कड़वा भी रहता है, क्या बोलूँ उसको, खा के देखता। बहुत ही मीठा है। स्किन को फेंकना है, अंदर में जो है ना उसको खा देना है। तो ये है जूम, हमारा जूम में अभी कुछ भी नहीं है, सिर्फ केरला है। केरला मिल जाएगा ढूंढने से। ये देखो एक दो तो मिल जाता है। ऑर्गेनिक ढूंढते हैं इसको। ये देखो इस यहाँ से खून निकल रहा है। ये देखो खून, तो इससे बांधना है इसको, ठीक है। इसका खून से बांध देना है, टाइट कर देना है। और फिर इसका भी ना दो वेराइटी रहता है। इसको तो पता नहीं क्या बोलते हैं हम लोग, एक्चुअली जिडांगमा बोला जाता है दिमासा में। बाकी आप लोग को भाषा में क्या बोलता है वो भी कमेंट कीजिए। और हमारा जो दिमासा में ना दो टाइप होता है, एक है माइजू और एक है नॉर्मल वाला, क्या बोलेगा। तो फाइनली पहुंच चुका है फार्म पे। इस तरफ तो कटिंग हो गया है, साफ सफाई हो गया है, बाकी इस तरफ पूरा सफा हो गया। बस अभी नीचे में काटने का बाकी है। ठीक हो गया अभी काम।
sen sau đây bị